हाय गाइस, ये मैंने मंगाया मीशो से पार्सल, वो भी नेल एक्सटेंशन का, वो भी सस्ते में। ये देखो, और इसमें मुझे मिला ग्लू, ग्लिटर, नेल, वो भी 100 पीस, वो भी इसका स्टिकर्स, नेल पेंट एंड ब्रशेज एंड ग्लिटर, और ये मिनी सा सन लैम्प जो भी बहुत ही प्रीटी है, बहुत ही प्रीटी एंड बहुत ही अच्छा है। ये सस्ते में अच्छा माल मिल गया गाइस। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको यूज़ करके बताऊंगी। ओके, तब तक के लिए टाटा एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस। ओके, बाय बाय।